स्टिंग। वाह फरदीन भाई कैसे हो? अबे यार ये चिर्रांद हो रहा है यार, अभी से स्टिंग पिलानी पड़ेगी। अबे यार कोई ना कोई बहाना बनाता हूँ। आ जाओ बस भाई, आ जाओ। वाह स्टिंग पिला दो यार हमें भी यार। यार स्टिंग मत पियो यार, मैंने इसमें दवाई मिला रखी है यार। ऐसा क्यों? अबे हाँ यार मुझे यार खांसी हो रही है, खांसी की दवाई मिला रखी है मैंने। खांसी तो यार मुझे भी हो रही है काफी टाइम से। पिला दो यार। नहीं मानेगा, इसके लिए कुछ बहाना बनाना पड़ेगा। अबे यार मेरे पेट में कीड़े भी हैं यार। तो यार कीड़े की बात, तो कीड़े तो मेरे भी हैं मगर इतना अंतर है, तुमसे बड़े बड़े तुम्हारे छोटे। अबे यार लो तो लो, पी लो यार। पिलाओ यार पिलाओ यार। यार बड़ा मजा आ रहा है इसमें यार।